दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल बैट रिपेयर। तो दोस्तों फाइनली मिस्टर शिवम तोमर का दूसरा बैट ये है और दूसरे बैट के अंदर भी काफ़ी क्रिटिकल सिचुएशन है। देख सकते हो कि जैसे टोटली बॉटम क्रैक है इस बैट का और ये RNS का बैट है। हैंडल तो ऑलमोस्ट ओके है और ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों इस बैट के अंदर। दोस्तों किसी को बैट रिपेयर की कस्टम बैट की या न्यू बैट की रिक्वायरमेंट है तो ऑन स्क्रीन अपना मोबाइल नंबर मिलेगा, डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, सीधा कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हो। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।